नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे ड्राई कफ सिरप के बारे में। इसके फ़ायदे, नुकसान, इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए सब्सक्राइब। साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, ड्राई कफ सिरप आता है एक्वा लैब कंपनी का और इसका MRP है 104 रुपये। 100 ml की बॉटल है और इसमें जो सॉल्ट है वो है क्लोरोफेनामाइन मिलिएट, डेक्समेथोर्फेन और फेनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड सिरप। तो चलिए बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसका उपयोग खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। दोस्तों, खांसी भी कई प्रकार की होती है, जैसे कि सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, काली खांसी, सर्दी जुकाम वाली खांसी। तो तकरीबन ये सभी प्रकार की खांसी को ठीक करने में इस्तेमाल किया जा सकता है। और जो लोग बीड़ी तम्बाकू वगैरह खाते हैं उनको जो खांसी होती है, उस खांसी को ठीक करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। एलर्जी की वजह से होने वाली खांसी, उसको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और इसका इस्तेमाल बंद नाक, सर्दी खांसी और जुखाम, फ्लू, बहती नाक और बार बार छींकें आना और आँखों से पानी आना, इन सभी प्रॉब्लम्स में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसकी डोज़ की बात करें तो जो अडल्ट की डोज़ है, इसकी जो बड़ों के लिए डोज़ है वो है 10 ml देनी है दिन में 3 से 4 बार। और बच्चों के लिए है, जो बच्चे 6 से 12 साल के हैं उसे 5 ml देनी है दिन में 3 से 4 बार। और जो बच्चे 2 साल से लेकर 6 साल तक के हैं उन्हें 2.5 ml देना है दिन में 3 से 4 बार। तो ये इसकी डोज़ है। इसे रेगुलर यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि अगर मान लीजिए 1 शीशी है तो रेगुलर एक अडल्ट बंदा है जो है इसे पी सकता है, ठीक है, अडल्ट के लिए। और इसे वैसे नॉर्मली 5 दिन, 6 दिन या 7 दिन, 10 दिन या फिर 3 दिन तक, जैसी पेशेंट की, मरीज की कंडीशन रहती है उसी प्रकार से इसकी डोज को भी आगे पीछे या बढ़ाया जा सकता है, ठीक है, कम ज़्यादा या फिर बढ़ाया जा सकता है। और इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें, नुकसान की बात करें, तो इसको लेने से अगर सिर दर्द, नींद आना, खुजली होना, उल्टी, चक्कर, इनमें से कोई भी प्रॉब्लम लगती है पहली ही खुराक लेने से, पहली ही सिरप पीने से, पहली डोज लेने से, तो आप इसे बंद करके अपने डॉक्टर को ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।